मैं ऑर्गेनिक लौकी का बीज हूँ। एक बीज में से अनेक बीज बने हैं। आप ऑर्गेनिक लगाओ, देसी बीज का प्रचार करो। एक में से अनेक भगवान देते हैं। देखो, एक लौकी, गोल लौकी में से कितने बीज मिले। देखो, ये उनका फल है। मजबूत भगवान बना के हमको देते हैं। हमको देसी बीज संवारने की ज़रूर है। जय हिंद, जय गौ माता।